हेलो दोस्तों, मैं हूं वीरेंद्र माचिया। आज मैं आपके लाया हूं लेथ के हेड स्टॉक के अंदर जो गियर बॉक्स होता है उसकी जानकारी। तो इसमें हम देखेंगे कि जो गियर्स हैं वो कौन कौन से हैं और इसमें जो मैकेनिज़्म है वो कैसे काम करती है। तो ये देखिए, इसमें स्पर गियर यूज़ होते हैं। स्पर गियर जो होते हैं वो अलग अलग साइज़ के बने हुए हैं। इसका जो ढक्कन है, कैप है, उसे खोलने के लिए हमने ये एलन की बोल्ट जो है उसे ओपन किया और एलन की बोल्ट जो है वो उसके सेपरेट पाना एलन की से खुलता है। देख सकते हैं आप, एलन की जो होती है वो हेक्सागोनल क्रॉस सेक्शन की होती है। एलन की बोल्ट जो है हाई स्ट्रेंथ वाले और बहुत ही ज़्यादा मजबूत माने जाते हैं। देख सकते हैं आप, ये अंदर की तरफ लगते हैं और ये मैंने खोल के आपको दिखाया है। अब देखिए, इसमें स्पर गियर जो होता है वो कुछ इस प्रकार से घूमता है और गियर जो है वो नए नए दिख रहे होंगे आपको। वो नए इसलिए हैं क्योंकि ये ऑयल में डूबे रहते हैं, ऑयल में डूब के चलते हैं। ये है तेल, इसमें जनरली 20-40 तेल हमने डाला है अभी काम चलाने के लिए। तेल क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि जो गियर चलते हैं, मैश होते हैं आपस में, तो इसमें हीटिंग, नॉइस और फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा मात्रा में निकलता है। तो हम ऑयल यूज़ करते हैं ताकि ये दो प्रकार से हमारे गियर्स को सेफ रखे। पहला कूलेंट, दूसरा लुब्रिकेंट। तो दोनों तरीके से तेल का उपयोग किया जाता है इसमें। लुब्रिकेंट इसलिए ताकि चिकनाई बनी रहे, जिसे हिंदी में स्नेहक भी कहते हैं, और कूलेंट इसलिए ताकि जो भी हीट ज़्यादा देर तक चलाने से निकले वो ऑयल जो है वो एब्जॉर्ब करे और इनकी हीट लेके ऑयल खुद हीट हो जाता है, गर्म हो जाता है। ये देख सकते हैं आप, स्पर गियर लगे हुए हैं। स्पर गियर हेलिकल गियर में अंतर ये है कि स्पर गियर जो बनावट होती है वो उसकी रोटेशन एक्सिस के पैरेलल होती है। उसके बीच का जो गैप होता है, टीथ होते हैं उसके, मेनली टीथ प्रोफाइल कहा जाएगा। टीथ प्रोफाइल जो होता है उसकी रोटेटिंग एक्सिस के समांतर होता है। इन्हें स्पर गियर कहते हैं। स्पर गियर की पहचान यही है। और हेलिकल गियर जो होते हैं वो कुछ हेलिक्स एंगल पे इंक्लाइंड होते हैं, कुछ ऐसे तिरछे होते हैं, रोटेशन एक्सिस से कुछ तिरछे होते हैं, उन्हें हेलिकल गियर कहा जाता है। और ये देख सकते हैं आप, ये कैप में हटाऊं तो यहाँ पे एक बड़ा गियर लगा हुआ है हाई टॉर्क के लिए, और जो छोटे छोटे गियर हैं वो आरपीएम के लिए लगे हुए हैं। जब हम लेथ को इन लीवर से कनेक्ट करते हैं तो देख सकते हैं आप, ये जो लीवर है इस पर स्पीड दी हुई है। ए न्यूट्रल पॉइंट है, ये बी, ये एफ, ये ई, ये डी, ये सी। ये जो कोडिंग दी हुई है आपको, ये दिख रही है यहाँ पे, ये कोडिंग के ज़रिए आप इनके आरपीएम डिसाइड कर सकते हैं। दिख रहा है आपको, ये दो लीवर कंबाइन होकर आरपीएम डिसाइड करते हैं, आरपीएम और टॉर्क दोनों। और ये रिवर्स और फॉरवर्ड के लिए आपका लीवर दिया हुआ है। और इसमें गियर देख सकते हैं आप, ये मैं चक को घुमा रहा हूँ तो ये गियर घूम रहे हैं, देख सकते हैं आप। इसके बीच में ये लगी हुई है दोस्तों स्प्लाइन शाफ्ट। स्प्लाइन शाफ्ट आप देख रहे हैं। स्प्लाइन शाफ्ट की खासियत ये होती है, इट कैन स्लाइड द गियर रोटेटिंग ओवर इट। मतलब इसके ऊपर जो गियर घूम रहा है वो घूमते हुए स्लाइड हो सकता है, कुछ इस प्रकार। मैं आपको स्लाइड करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हुआ स्लाइड। ये स्प्लाइन शाफ्ट जो है ये स्लाइड करती है गियर को। और एक मिनट में इसे हटा दूँ पूरी तरह। इसमें जो लीवर है वो अंदर कनेक्ट होता है डॉग क्लच से। ये डॉग जो है ये लीवर को, लीवर के सहारे से गियर को सरकाता है। ये देखिए, ये सरकी, ये जो सरक रही है ये शाफ्ट पर सरक रही है। गियर की जो ये अरेंजमेंट है, ये अरेंजमेंट शाफ्ट के ऊपर स्लाइड हो रही है, रोटेट भी हो रही है, स्लाइड हो रही है, जिसके कारण इसमें मैश और डिस्कनेक्ट होने की प्रोसेस हो रही है। देख सकते हैं आप, ये मैश हो रहे हैं, अरेंज, डिसअरेंज, ये अरेंज हो गया दूसरे गियर में, फिर इधर अरेंज हो गया। तो ये जो है आरपीएम डिसाइड करते हैं ये लीवर्स। आपको जिस प्रकार से चलाना है उस प्रकार से आप चला सकते हैं। जॉब बड़ा है, आरपीएम लो करने हैं, टॉर्क ज़्यादा करने हैं, तो आपका जो कनेक्शन है इस बड़े गियर से रहेगा।
ये बड़ा गियर टॉर्क ट्रांसफ़र करता है पर आरपीएम लो रहेंगे इसके। और अगर आपको तेज़ चलाना है, आरपीएम ज़्यादा रखने हैं, तो ये इधर छोटे छोटे गियर दिए हुए हैं, इनसे आप इस कोडिंग के ज़रिए कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करके कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी होगा, क्योंकि इसमें कुछ खास है नहीं देखने के लिए। बाकी की डिटेल मैं आपको सेपरेटली वीडियो में देता जाऊंगा, क्योंकि इसके लिए स्टडी करना बहुत ज़रूरी। जब तक थ्योरी आपको पता नहीं होगा तब तक ये जो प्रैक्टिकल है इसमें आप जो है ज़्यादा समझ नहीं पाएंगे चीज़ों को। तो वीडियो क्लोज़ किया है ना। थैंक यू सो मच।